रोनाल्डो वर्सेस विराट कोहली। आओ देखते हैं कौन जीतता है। पहले तो रोनाल्डो आसानी से पार कर लेता है। विराट कोहली भी आसानी पार कर लेता है। अब दूसरा पॉइंट में क्या होता है, रोनाल्डो तो पूरा पार करके लास्ट में गिर ही जाता है। अब विराट की बारी, विराट तो आसानी से इसे भी पार कर लेता है। अब तीसरा पॉइंट में रोनाल्डो की बारी, रोनाल्डो तो इसे आसानी से पार कर लेता है। विराट की बारी, विराट तो यहीं पर अटक जाता है। अभी बराबर चल रहा है। लास्ट पॉइंट रोनाल्डो तो हार गया, लेकिन विराट कोहली को देखने से पहले अगर आप विराट का फैन हो तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। विराट तो आसानी से जीत जाता है।